الحمد لله الحمد لله الذي أيدنا بنور الإيمان واليقين ونور قلوبنا بحب سيد الأنبياء والمرسلين سيد الرسل وخاتم المعصومين ولا الطيبين الطاهرين وأصحابه المجاهدين العالمين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما السائل فلا تنهر قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ورفعنا لك ذكرك آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت نال باواز بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم المعصومين سب تو اونچی شان والا اگلی گل سنیاں کوڑو سننی سی پر بولے ہی نہیں سب تو اونچی شان والا آ گیا سب تو اونچی شان والا آ گیا اونچے رتبے پان والا آ گیا اونچے رتبے پان والا اللہ سونے دا کروڑا واری شکر ادا کریے جن نے مدینے والے دا غلام پیدا کیتا ہے جن نے مدینے والے دے عشق نال مالا مال کیتا ہے محفل ملاد سجان دی توفیق بھی دیتی ہے تے اون دا سرور بھی دیتا ہے اس وقت محبت نال سرکار دا سونا گمبد سامنے رکھ کے سب تو اونچی شان والا آ گیا اونچے رتبے پان والا کوئی زبان خاموش نہ رہے ہر سنی زبان بولے اونچے رتبے پان والا آ گیا سب تو اونچی شان والا اور چگیاں دے وچ وی دیوے پل پے
चुगिया दे विच वी दीवे बल पे रोशनी वरदान वाला आ गया, रोशनी वरदान वाला आ गया, रोशनी वरदान आ गया, रोशनी वरदान वाला। और आशिको सब शुक्र दे सजदे करो, आशिको सब शुक्र दे सजदे करो, सबनु सीने लान वाला आ गया, सबनु सीने लान आ गया, सबनु सीने लान वाला, सबनु सीने लान वाला। क्यों जहूरी अशर नो घबराए तो, क्यों जहूरी अशर नो घबरावे तो, ओ तेरा बख्शान वाला आ गया, ओ तेरा बख्शान वाला आ गया, सबनु सीने लान उच्चे रुतबे पान वाला। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला वाला की हम्द व सना और उसके प्यारे हबीब हबीब लबीब दिलों के तबीब सरवर कायनात मफ़खरे मौजूदात बायसे तख्लीक कायनात आदि सुबुल खत्म रसुल मौलाए कुल आईना हकनुमा मजहर ज़ात किबरिया कासिम रिज़्क़े खुदा अहमद मुतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहि तहियत व सना के दरबार गोहरबार में अदिया दुरूद व सलाम अर्ज करने के बाद जीनत मसनद सदारत पीर तरीकत राहबर शरीयत सूफी बासफ़ा हजरत सूफी मोहम्मद इब्राहिम साहेब नक्शबंदी सैफ़ी अतल्लाहु उम्रा रौन के माफल जान माफल शान माफल जुमला उलमाए किराम ज़वील एहतिशाम, आज की ये पुरवकार तकरीब हज़रत अलामा मौलाना कारी मोहम्मद दिल नवाज सैफी साहेब हज़रत मौलाना मोहम्मद अरीब हमीद जलाली साहेब अपने मुहिब्बीन रुफका मुखलिसीन मोतकदीन आले मोहब्बत आले इश्क के साथ इसके इंतज़ाम इंसराम को तकमील की तरफ ले जा रहे हैं। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला शानहू इस महफ़िल पाक को अपने दरबार रहमत से फैज़ान रहमत नसीब फरमाए। स्टेज पर जितने अहले मोहब्बत तशरीफ़ फरमा हैं मजमा के अंदर तशरीफ़ रखते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब का आना बैठना अपने दरबार आली शान के अंदर मंजूर व मकबूल फरमाए। अबाबे गिरामी कदर अजे माहे रबीउल नूर शरीफ दा चन चढ़िया नहीं हुंदा ते आशकां दे चेहरे चन नालों सोने हो गया हुंदे। उची बोलो सुभान अल्लाह। होर गल आसान ते सौखी करके कहना चाहवां ते इंज कह लां अजे रबीउल नूर शरीफ दा चन चढ़दा हुंदा
ਤੇ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਚਮਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਦ ਬਖਤਾਂ ਦੀਆਂ ਬੂਥੀਆਂ ਲਮਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਬੂਥੀਆਂ ਲਮਕਦੀਆਂ ਨੇ ਚਿਹਰੇ ਚਿਹਰੇ ਚਮਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਚਿਹਰਾ ਸੋਹਣਿਓ ਤਾਂ ਚਮਕਦਾ ਜੇ ਅੰਦਰ ਯਾਰ ਵਸਾਇਆ ਹੋਵੇ ਅੰਦਰ ਯਾਰ ਨੇ ਡੇਰਾ ਲਾਇਆ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ ਅੰਦਰ ਰੌਣਕ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਰੌਣਕ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜੇ ਅੰਦਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਵੇ ਉਸੂਲ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਫਿਤਰ ਦੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦਿਲੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਆਸਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਭਾਵੇਂ ਝੂਠਾ ਮੂਠਾ ਹਾਸਾ ਹੱਸ ਲਵੇ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਅੰਦਰੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਉਤੋਂ ਉਤੋਂ ਕਰਨ ਡਿਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰੀ ਖਾਸ ਫਜ਼ਲ ਏ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਸਮਝਣ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਵੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਏ ਤੇ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬਾਬੇ ਗਿਰਾਮੀ ਕਦਰ ਅਲ ਹਜ਼ਰਤ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਦੇ ਇੱਕ ਬਾਬਰਕਤ ਜੁਮਲੇ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਸੈਯਦ ਅਲ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਦ ਦੀਨੋ ਮਿਲਤ ਇਮਾਮ ਅਸ਼ਾ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਖਾਨ ਫਾਜ਼ਲ ਬਰੇਲੀ ਆਸਤਾਨਾ ਅਲੀਆ ਬਰੇਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਸੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਗੈਰਤਮੰਦ ਪੀਰ ਲੱਭਦੇ ਰਹਿਣ ਇੰਜ ਦੇ ਪੀਰ ਲੱਭਣ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਿਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀਨ ਲੱਭੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਿਆਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਏ ਸੈਯਦ ਅਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨਾ ਸੋਚ ਲਈ ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਦ ਆਂਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਇਬਤਦਾ ਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਕਿਸੇ ਰਸਮ ਜਾਂ ਰਿਵਾਜ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਨੱਚਣ ਟੱਪਣ ਤੇ ਭੰਗੜੇ ਪਾਉਣ ਦਾ ਨਾਂ ਮਿਲਾਦ ਨਹੀਂ ਤਪਲੇ ਵਾਜੇ ਸਰੰਗੀਆਂ ਗੈਰ ਸ਼ਰੀ ਹਰਕਾਤ ਤੇ ਖੁਰਾਫਾਤ ਤੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਦਾ ਨਾਮ ਮਿਲਾਦ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਾਦ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਬਾਬਰਕਤ ਮਾਫਲ ਨੂੰ ਮਾਫਲੇ ਮਿਲਾਦ ਆਨੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੀ ਇਬਤਦਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੋਵੇ ਇੰਤਹਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੋਵੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਹੋਰ ਸ਼ੌਕ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦਾ ਚਾਹ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੌਕਾ ਲੱਭ ਲਏ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖ ਬੇਲੀ ਇਲਾਕਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਥਾਂ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਜੀ ਵੇਲਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਜਦ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾ ਲਏ ਅਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਅਗਰ ਗੌਰ ਕਰੀਏ ਤੇ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਜ਼ਿਕਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜ਼ਿਕਰੇ ਖੁਦਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰੇ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਸੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜਾਮੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਆਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਖਾਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਬੈਠਕ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾ ਲਏ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਦਾਰੇ ਤੇ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾ ਲਏ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾਦ ਕਰਾ ਲਏ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਗੋਦਾਮ ਵਿੱਚ ਮਾਫਲੇ ਮਿਲਾਦ ਕਰਾ ਲਏ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਮਸਜਿਦ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਕਹਿ ਦੇ ਨਾ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕਹਿ ਦੇ ਯਾਨੀ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਫਲਾਣਾ ਮਹੀਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਏ ਫਲਾਣਾ ਦਿਨ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਏ ਫਲਾਣਾ ਟਾਈਮ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਏ ਫਲਾਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਏ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਿਆ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਪਾਬੰਦੀ ਤੇ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿਨ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਰਾਤ ਹੋਵੇ ਸਵੇਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਦੁਪਹਿਰ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਵੇਲਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਪੰਜਾਬ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਸਰਹੱਦ ਹੋਵੇ ਜੀ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਹੋਵੇ ਜੀ ਮਸ਼ਰਕ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮਗਰਬ ਹੋਵੇ ਸ਼ੁਮਾਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜਨੂਬ ਹੋਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰੇ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾ ਲਏਗਾ
मदीने वाला भी राजी हो जाएगा, परवरदिगारे आलम भी राजी हो जाएगा। मोहब्बत नाल बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह तुहाडी मोहब्बत नूं मजीद आबाद रखे। ते सरकार दा गुलाम जेड़ा सुनी बस वह बोले मुहब्बत नाल सुभान अल्लाह। अच्छा, इस जिक्र वास्ते किसे खास टाइम दी पाबंदी नहीं। और मैं एक जुमला कहना उन्हें प्यार नाल इत्थे भी कह ला मैं ना, अजे ते असी अपने बेलियां नूं एक महीने तक महदूद रखे है। जे असी इन्हां नूं दसीए बा इह ते सारा साल जाए जे ते फिर किधर जाओगे? उची बोलो, यह तो किस वेले भी हो सकता है। क्योंकि मिलाद शरीफ सरकार दे जिक्र दी एक झलक का ना है, इन चीजों बयान करन दा ना है। सरकार तशरीफ लैके आए तो मेहरबानी किन्नी हुई, सरकार तशरीफ लैके आए तो करम नवाजी किन्नी हुई, सरकार तशरीफ लैके आए तो रौनक किनिया हो गई। बल्कि मैं अपने इस मौजू के नाल इस हिस्से जोड़ दिया हुआ एक जुमला जरूर बोला। रब्बुल आलमीन ने फरमाया वरफअना लका जिक्रक, सोनिया जिक्र तेरा है बुलंद असी कीता है, बुलंद उच्चा असी कीता है। सोनिया किन्ना को उच्चा कीता है, किवें किवें कीता है, किथे किथे कीता है। इमाम अबिल आस तफसीर अल बहर अल मदी दे च बड़ा सोहना जुमला बोलदे ने। पहला तुहानू उस इमाम का जुमला सुना के ते फिर ओहदा माना बयान करना। उची बोलो सुभान अल्लाह। सरकार दे गुलाम प्यार नाल मुहब्बत नाल मिलाद दी महफिल विच आउण वाले अल्लाह करीम ने तेरे मेरे पाक महबूब दे जिक्र नूं किन्ना गुआला कीता, किन्नी गुआला शान दिती है। मैं सौखा जिहा तर्जमा करां ते इंजे जिहड़ा इमाम ने फरमाया आई नौ वहना बी इस्मिका वजालना हो शहीरन الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ وَهُوَ أَنْقَرَنَ اسْمَهُ مَا اسْمِهِ تَعَالَى فِي الْأَذَانِ وَالْإِقَامَةِ وَالتَّشَهُّدِ وَالْخُطُبِ وَغَيْرِهِمْ فليس خطيب ولا متشهد إلا وهو يذكرك مع ذكري। फरमाया सोनिया जी तेरे नां नूं शान आला दे देंगे, मकाम आला दे देंगे, मर्तबे आला दे देंगे, तुहाडे नां नूं मशहूर कर देंगे, मशरके दे भी शाना दे देंगे, मगरबे च भी शाना दे देंगे, हर पासे मकाम दे देंगे, हर पासे मर्तबा दे देंगे, इज्जत अता कर देंगे, शाना अता कर देंगे, वकार अता कर देंगे, हर पासे मशहूर कर देंगे, हर पासे चर्चे कर देंगे। बल्कि फरमाया सोने इन्ना को आला कर छड़ांगे, इन्ना को बुलंद कर छड़ांगे, जिधर कोई ध्यान मारेगा, जिधर कोई तवज्जो करेगा मेरे प्यारे, जिधर ईमान वाला ध्यान मारेगा सोनिया तेरे जिक्र दे नारे वजदे होणगे। जिधर कोई तवज्जो करेगा, जिधर कोई ध्यान मारेगा सोनिया तेरी शान होवेगी, तेरा मकाम होवेगा, तेरा मर्तबा होवेगा। बल्कि ए तो तक फरमा दिता सोनिया असी तुहाडे नां नूं अपने नां दे नाल जोड़ के रखिया है, असी तुहाडे नां नूं अपने नां दे नाल मिला के रखिया है, असी इहनू जुदा नहीं होण दिता, असी इहनू दूर नहीं रहण दिता, असी इहनू वखरिया नहीं होण दिता। बल्कि सोनिया रूए जमीन दा कोना कोई होवे, चप्पा कोई होवे, इलाका कोई होवे, मुअज्जिन अजान कहण वाला अजान पढ़दा होवेगा सोनिया जिक्र मैं रब दा भी होवेगा ते सोनिया तेरा भी होवेगा। नारे रिसाल
لبيك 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 يا رسول الله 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 لبيك سونیا جدھر کوئی دھیان مارے گا جدھر کسی دی توجہ ہو جائے گی अगे शान तुहाडा होवेगा मकाम तुहाडा होवेगा मर्तबा तुहाडा होवेगा फरमाया सुने अजान पढ़न वाला अजान पढ़े अजान कहण वाला अजान कवे इकामत कहण वाला इकामत आखे सुने जिक्र मेरा भी होवेगा जिक्र तेरा भी होवेगा बल्कि फरमाया प्यारे खतीब खुतबा पढ़े पावे जुमे दा पढ़े पावे ईदैन दा पढ़े पावे तकबीर पढ़दा होवे पावे खिताब करदा होवे ओदे अंदर जिक्र तेरा भी होवेगा जिक्र मेरा भी होवेगा मोहब्बत नाल तवज्जो करो सुने अजान पढ़न वाला अजान पढ़े इकामत कहण वाला इकामत आके तकरीर करन वाला तकरीर करे खुतबा देन वाला खुतबा देवे जिक्र मेरा भी होवेगा जिक्र तेरा भी होवेगा टाइम कोई होवे वेला कोई होवे जगह कोई होवे सुने इजा सुकिर तो जुकिर तमाई सुने जदों भी कोई मैं रब दा जिक्र करेगा सुने तेरा भी नाल ही करेगा ते मैं मजा लैण वास्ते जुमला कहण लगा मैं सुरूर लैण वास्ते जुमला कहण लगा रब फरमाया महबूबा जमाने सारे तेरे ने हर गुलाम बोले रब फरमाया महबूबा जमाने सारे तेरे ने अरश वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे ने अरश वाले फर्श वाले दीवाने सारे तेरे ने अजान होवे निमाज होवे दुरूद होवे सलाम होवे जो गूंजन हर तरफ सजना तराने सारे तेरे ने जो गूंजन हर तरफ सजना तराने सारे तेरे ने मैं खालिक सारी दुनिया दा तू मालिक सारी दुनिया दा किसे मंगते नुना मोड़ी किसे मंगते नुना मोड़ी खजाने सारे तेरे
नाल हर सुन्नी जो खा चुकया है जो खांदा पिया है कियामत तक खाएगा अपने लजपाल दा सदका खाएगा अपने लजपाल दा वसीला खाएगा। हाँ मैं बल्कि इंज कह लैना हुना खांदे सारे ही ने पर खा के मन दे नसीबा वाले ने लबदा सारिया नू सदका मदीने वाले दाए खाई जांदे ने तवज्जो करी गल जाया ना हो जाए खाई सारे जांदे ने मगर सुनिया तेरी खुश नसीबी ए ओना दा सदका खाई भी जाना है ओना दे नारे लाई भी जाना रसूल अल्लाह दा बैक दा बैक दा बैक या रसूल अल्लाह दा बैक दा बैक दा बैक या रसूल अल्लाह दा बैक दा बैक दा बैक या रसूल अल्लाह दा बैक दा बैक दा बैक या रसूल अल्लाह दा बैक दा बैक दा बैक या रसूल अल्लाह दा बैक। रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास बोलो सुभान अल्लाह थके थके ते नहीं लो तकरीर शुरू हो गई है फिर बोलो सुभान रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु आप बड़े खूबसूरत जुमले अता फरमांदे ने आप फरमांदे ने औहल्लाहु इला ईसा अलैहि सलाम अल्लाह करीम ने वही फरमाई ईसा अलैहि सलाम वल ईसा अलैहि सलाम दी तरफ वही फरमाई है की वही फरमाई है या ईसा आमिन बिमुहम्मद व मुर मन अदरकहु मिन उम्मतिका अन युमिनु बिही फलौला मुहम्मद मा खलक्तु आदम वलौला मुहम्मद मा खलक्तुल जन्नत वन्नार। अल्लाह करीम ने ईसा अलैहि सलाम वल वही फरमाइए ओ ईसा अलैहि सलाम जिन्होंने तेरे मेरे करीम आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी जलवागरी तो पहला तशरीफ आवरी तो पहला बनी इसराइल वालियां नू कठियां करके जमा करके ऐलान कीता है बशारत दिती है इजहार कीता है बनी इसराइल वाले ओ मैं तुहाडे वल अल्लाह दा रसूल आया वा तुहानू दसण आया वा तौरात दी तस्दीक करन वाला बन के आया वा नाल फरमाया मैं तुहानू एक रसूल दी बशारत देण आया वा जेड़े अजे आए नहीं जेड़े अजे आए नहीं वा मुबशिरम बिरसूल यती मिम्बादी फरमाया मैं तुहानू बशारत देण आया एक रसूल दे आउण दी गल दसण आया जेड़े अजे आए नहीं मेरे बाद चोणगे। मैं एक जुमला मजा लैण वास्ते कह लैना हुना मैं ना मौलवी जी अजे आका नहीं आए ते बशारत दे लैनी जैज़े जे आ गए ते महफल करा लैनी बतरीके औला जैज़े अजे नहीं आए बशारत दिती जा रही है अजे नहीं आए दसिया जा रहा है एक आउण वाला आएगा आएगा आएगा। ईसा अलैहि सलाम अल्लाह करीम दे हुजूर जड़ी हुक्मनामा मिलिया है जड़ी वही कीती गई है वो ए कीती गई है ऐ ईसा अलैहि सलाम तुसी मेरे आका करीम मेरे प्यारे महबूब दी जात ते ईमान रखोगे तुसी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते ईमान रखोगे। फरमाया अपने गुलामा विचों हर किसे नू हुक्म देना जे जिदे हुंदिया मेरा सोना आ जावे जिदे हुंदिया मेरा सोना आ जावे ओ भी मेरे सोने ते ईमान ले आउणगे। या ईसा आमिन बे मुहम्मद
ईसा अलैहि सलाम सारे तो पहला तुसी मेरे हबीब की जात ते ईमान रखना है। वमुर मन अदरकहू ते जेड़ा जेड़ा तुहानू मनन वाला होवेगा जिंदा मेरा हबीब आ जाए उन्हों भी हुक्म देना जे कि मेरे मुहम्मद ते वो भी ईमान रखे। उची बोलो सुभान अल्लाह, वो भी ईमान रखे। पहला आप लेको फिर हुक्म दियो जेड़ा जेड़ा तुहानू मनदा होवे वो मेरे सरकार नू भी मनदा होवे। जेड़ा जेड़ा तुहानू मनदा होवे मेरे हबीब नू भी, उची बोलो मेरे हबीब नू भी, मेरे हबीब नू भी मनदा होवे। नाल फरमाया अगली गल भी ज़हन च रवे, जे मेरा सोना ना हुंदा, जे सरकार ना हुंदे, जे मुहम्मद अरबी ना हुंदे, फलौला मुहम्मद मा खलकतु आदमा। ए मेरे प्यारे इस गल का ऐलान कर दे वे ओ, जो कुछ है वे जिथो तिकर है वे ये सारे का सारा प्रोग्राम मेरे हबीब दे सदके नाल है वे। जे ना हुंदे जे ना हुंदे मा खलक तो आदम, आदम अलैहि सलाम नूं भी पैदा ना करदा। जे महबूब ना हुंदे उन्हां नूं भी पैदा ना करदा। जे महबूब ना हुंदे ना जन्नत पैदा की जाती, ना जहन्नम नूं पैदा किया जाता, ना लहो कलम नूं पैदा किया जाता, ना अरशो कुर्सी नूं पैदा किया जाता। ऐलान कर दे वो जो कुछ रौनक है वे, जो कुछ बहार है वे, सारा प्रोग्राम सदका मदीने वाले दा है। जो कुछ रौनक है वे, जो कुछ बहार है वे, सदका मदीने वाले दा है वे। और जे मैं अपने इमाम की गल करा सैयदी आला हजरत मुजद्दद दीन मिल्लत, आप हकीकत नूं बयान फरमांदे ने। आप बड़ा हकीकत तो सोना पर्दा उठांदे ने। आप फरमांदे ने गल सले वे सुनिया तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे, तेरा खाए तेरे खाएं तेरे गुलामों से उलझे है मुनकर अजब खाने गुर्राने वाले हैं, मुनकर अजब खाने गुर्राने वाले। सुनिया जे को आशक नारा लाना चाहे ते फिर किंज ला लवे, फरमाया इंज ला ले चमक तुझ से पाते है सब पाने वाले, चमक तुझ से पाते है सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। फरमाया जे सरकार ना हुंदे, जे ए ना हुंदे कुछ भी ना हुंदा, मैं सौका तर्जमा करा जे हुजूर ना हुंदे ते कोई शह ना हुंदी, ना मौलवी हुंदे ना वड़ियां वड़ियां लाशां हुंदियां, ना फितने पैंदे ना एडियां वड़ियां धरती ते आज़म आए जुंदे। लेकिन याद रख लो मनना पैना जे ये दुनिया ते आए हो तावी सरकार दे आउण दी वजह तो आए हो। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, लबैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लबैक लबैक।
तरीके नाल गल करा ते इंजे इशा तो बाद तो लैके हुण तक महफले पाक जारी हो सारी अल्लाह सुने दा कुरान पढ़िया गया सरकार दी नात पढ़ी गई बयान हुंदा पिया दरूदो सलाम लंगर शरीफ दुआ मोटे मोटे छे कु कम ने इन्हां विच्चों केड़ा कम है जेड़ा करिए ते रब दी जात नाराज हो जाए कोई भी नहीं हां नाराज होण वाला कम जद है ही नहीं इनू असी मदीने वाले दा मिलाद आने इनू मिलाद आने लेकिन जद मौसम मिलाद हुंदा है महफिल मिलाद हुंदी है आशिक बैनर फ्लैक्स जी लांदे ने ला के अजे भावे सौ भी नहीं रहिंदे लाण वाले भी आ जांदे अपना अपना नसीब है ना वो बेचारे भी सच्चे ने अपनी जगह क्योंकि तुसां कदी वेख्या होवे ना जिहड़ा हुंदा है ना खूह कुआं उहदे विच इक सरकार हुंदी है मेंढक वह समझदा है कि यह सारी बादशाही मेरी है मेरी हो सारी और फिर वह समझदा कि शायद सारा जहान यही इंज कुछ बंदिया दियां अकलां बड़िया महदूद ने इंतहाई छोटिया वह समझने खरे बैनर लै गया तो मिलाद मुक जाना इश्तहार ना रहा तो मिलाद नहीं रहना इश्तहार लै गया तो शायद मिलाद नहीं रहना मोटा जिहा एक इशारा कर दिया हजरते दाता गंजे बख्श अली हजवेरी रहमतुल्ला अलैह दी चौखट दलीज जे ते धमाका करके उतो आशकां नूं मोड़ लिया जे ते फिर ते मिलाद की भी उम्मीद रखो उची बोलो सुभान अल्लाह भाई फकीर दा डेरा अज भी आबाद है दादा साहब दे दरबार ते जांदे हो रौनक है उची बोलो अज भी जाके वेख लो फकीर दे डेरे ते रौनक फकीर दा डेरा बाद दे बार रौनक कुरान पढ़िया जा रहा है सरकार ते दुरुदो सलाम पढ़िया जा रहा है महफला पौ रही ने जिक्र अजकार जारी है मैं मस्तूंग सरकार दे गुलामा दे जुलूस ते हमला करके आशकां नूं शहीद करने वाले नूं ए पैगाम देना चाहना मत समझो धमाकियां नाल मिलाद चो फर्क आएगा मत समझो मिलाद की रौनक मुक जाएगी क्योंकि याद रखो जिदे गुलामां दी शान ना मुके ओ आका दा मकाम किवें मुकेगा जिदे गुलामां दी शान नहीं रुकदी जिदे गुलामां दा मकाम नहीं रुकदा ओ आका दी शान किवें रुकेगी इस वास्ते मिलाद शरीफ दी माफल विच आउण वाले याद रख जद तक आश जिंदा रहणगे मदीने वाले दे नारे मार दे रहणगे अच्छा बिल्कुल सादा जी गल एक बहुत बड़े मुहक्के गुजरे ने अबू ज़ुरा इराकी उन्हां कोल एक बंदे ने सवाल कर लिया सवाल ये कीता कि ए जिहड़ी महफले मिलाद करने आ एक कर लेनी चाहिए जायज अच्छा सवाल करने वाले ने सवाल किया तो बजुर्गों ने भी जवाब बड़ा सादा तो सोहना ही अता फरमाया बजुर्ग क्या तेरे गल का तो मैं फिर जवाब दिया पहला तू मैनू ये दस भाई रोटी खानी जायज उची तो बोलो आपने लफ्ज बोलिया वलीमा का फरमाया वलीमा जायज आंदा बिल्कुल जायज वेला कोई होवे हाँ कोई टाइम होवे जायज आपने पहला पूछ लिया भाई वलीमा कर लेना जायज आंदा जायज पर रोटी किसी नूं खवा देना जायज कोई वेला होवे दिन कोई होवे महीना कोई होवे किसी नूं रोटी खवा सकने आंदा खवा सकने
आपने इनी गल मनवा के ते बड़ा सोहना जवाब दिता। आपने फरमाया इनी गल मैनू दस दे। आपने जुमले बोले ने फाजा बाबे कौले ही الوليمة وإطعام الطعام مستحب في كل وقت فكيف إذا انضم إلى ذلك السرور بظهور نور النبوة في هذا الشهر الشريف मेरे को सवाल करने वाले आ पूछने वाले आ मिलाद जायज है के नहीं महफल जायज है के नहीं जिक्र जायज है के नहीं। आपने फरमाया मेरी गल सुन ले वलीमा हर वेले जायज है खाना खुवाना हर वेले जायज है जद हर वेले जायज है रबीउल अव्वल दा महीना होवे सोने दी महफल होवे जैसे मिलाद करके खा लेना पोता जैसे फकई फाइजा इला जालिका सुरूर बिजहूर नूर नबुवते फी हाजा शहर शरीफ। फरमाया जे उंज जैसे ते मदीने वाले दा जिक्र करके खा लेना वावई जैसे जिक्र करके खा लेना बहुत ही जायज़े। मैं थोड़ा जा इजाफा कर लवा सोने ये उंज ते खा लेंदे ने ढिड वावा बधा लेंदे ने पर मदीने वाले दे मिलाद दा लंगर बड़ा शान वाला है मकाम वाला है। आंदे मैं उथे नहीं जाना जिथे अंदर फितना होवे जिथे बेअदबी होवे जिथे तोहीन होवे मैं उथे जावांगा जिथे अदबे रसूल होवेगा मोहब्बत रसूल होवेगी। आसान जी गल आपने फरमाया वलीमा जायज है और जायज है। फरमाया बेड़ा गर्क को जाई जी वलीमा खा लेना जायज मरे मिलाद वाला वाह भाई जायज है लेकिन उन सियाने भी बड़े अंदर देखो ना हालात बड़े टाइट हो गए खर्चे नहीं पूरे होते। मैं कहा जिदन पूरे होंदे सन तुसा उदन भी नहीं सी कीता तानू उदो भी नसीब नहीं होया। ये नसीब जिक्र सोने दा तां हुंदा है जे अंदर पहला सोने नू मनिया हो बाबे गिरामी कदर याद रखियो इस जिक्रे पाक नू किसे दी कोई परवाह ना इन्हें घटना है ना इन्हें कोई घटा सकता ना इन्हें मुकना है ना इन्हें कोई मुका सकता। हाँ इन्हें घटान वाले जरूर कट दें ना देख साड़ा शहर है शहर च बैठे हैं ओ आजाद कश्मीर दियां पहाड़ियां ते जिथे रस्ते भी बड़े मुश्किल होते ने उत्थे भी चोटियां उत्ते सरकार दे गुलाम मिलाद बैस कर और ये नहीं कि असी करके कोई दसना चाहते जे असी ना कीता माज अल्लाह ते कोई रहना नहीं असी इना सबूत देना चाहते हैं सुने असी कल भी तेरे कर्म नाल आबाद सा अज भी तेरे कर्म नाल आबाद। और ये मैं पहला कह चुकिया मिलाद शरीफ दे टाइटल थले कोई तमाशा ना करे अपनियां मर्जियां ते अपनियां चसां नूं मिलाद दे टाइटल थले लिया के मिलाद नूं बदनाम ना कर मिलाद नूं मजाक दा समान ना कर
मिलाद अजीम शान कम में जिथे हुंदा होवे रहमतां दी चादर तणी जावे। एक दिन मैं शायद गुजरां वाले विच एक जगह रस्ता भुल गया ते वेखिया कि टेंट लगे होण जलसा पिया होवे। रबी अव्वल शरीफ दी गल सीरत नबी कॉन्फ्रेंस भी होवे। मैं कहा सदके तुहाडे विलादत होई नहीं तो सीरत पहला हो गई। ये जे विलादत है तो उहदा जिक्र जायज नहीं तो सीरत दा जायज। इस वास्ते सरकार दे गुलाम ये जिक्र इन्ना आला उच्चा सुच्चा ते सोहना है जद तेरा दिल करे सजा शरीयत दे जेरे साया अल्लाह सोना तेरा मंजूर फरमाए। लेकिन इहदे नाल इह पैगाम भुल ना जाई। बड़े सोहने शेड्यूल च महफले पाक साढ़े भाइयों ने रखी मुनासब जिहा टाइम मुक जाएगी सवेर नू ताजत वालियां दी ताजत भी डिस्टर्ब नहीं होगी फजर भी डिस्टर्ब नहीं। और इस चीज का सानू ख्याल करना पवेगा। मैं फिर गल रिपीट करना माफले पाक च आउण वाले हो बहण वाले हो तुहाडा मेरा मिलाद मंजूर तां होणा है जे असीं अपनियां पंजां नमाज़ां दी फिक्र करां। मैं गल सही है ना बोलो फिर भी सही है ये ना बोलो फिर भी यही सही है। मिलाद शरीफ वाला इन्नी कु सादी जी गल करा सरकार दा गुलाम होवे मिलाद वाला होवे ते नमाज पढ़े ते सोना लगता है कि सुता रहे ते सोना लगता है। सारे बोलो पढ़े ते सोना लगता है। फिर मिलाद वाले आ मैं नहीं आदा हाथ खड़ा कर वादा कर हाँ इन्नी जरूर रखांगा अज मिलाद दी माफल विच्चों निकलन तो पहला रब सोने को तौफीक मंग के जाई। मालिका सुनिया जेड़े पंज वेले तेरे हजूर हाजिर होंदे ने मैनू भी उन्हां विच शामिल फरमा दे। तेरी फजर अदा होवे तेरी जोर अदा होवे तेरी असर मगरब इशा अदा होवे जुमा भी अदा होवे। और खुदा दा नां जे सुनियो जुमे विच टाइम नाल आ जाया करो तुहानू अपने वाला मां कोलो कुछ सुनन नू मिल जाए कि गल कित्थों शुरू होई ते कित्थे मुक गई। और मैं इना सोहणे सोहणे चेहरियां दी मौजूदगी च गल करना जे रब सोहणे तेरे दिल विच किसे आलमे दीन हाफजे कुरान कारिये कुरान दी कदर इज्जत पैदा कीती है ते अल्लाह सोहणे दा तेरे ते बहुत वड्डा फजल। मत समझी असा कारी साहब नू रखे है शुक्र कर कारी साहब तेनू अपने पिछे खड़ा होण दे। उची ते बोलो सुभान पंज नमाजां दी फिकर नंबर दो इन्ना को कुराने पाक रोजाना जरूर पढ़िया कर तेरा कुरान नाल तल्लुक बरकरार। नावलां किस्से कहानियां डाइजस्टां पता नहीं की पढ़ लैना है कदी कुरान खोल के तवज्जो नाल पढ़िया कर तेनू इंज लगेगा मैं ते अपने मालिक नाल गल्लां बिया कर। ठप के अलमारी विच रखण लई नहीं आया ए पढ़ के दिल विच वसाण लई आया। किनिया गल्लां मैं कर लिया दो नंबर तीन अपने अपने मां बाप की इज्जत एहतराम जरूर करना। अपने अपने मां बाप की इज्जत एहतराम जरूर करना है। जे जिंदा ने अज उन्हां दी कदर कर जे टुर गए ने उन्हां वास्ते बख्शिश की दुआ कर। जे टुर गए ने ते बख्शिश की दुआ कर जे जिंदा ने उन्हां दी खिदमत कर। कदी भी अपने मापिया नू परेशान करन वाला कोई काम ना कर। ये सादा जिहा कुर्ता ते तोती पहनण वाले माई साहबा ते बाबा जी का यह मकाम है। इत्थे फर्शे जमीन ते हस पैण अरिश्ते बरी ते रहमते खुदा हस पैण। मत अपने पढ़ाई दे रोब नू अपने मां बाप ते लैके आवी। अब्बा जी तुसी ते दो क्लासां पढ़े हो मैं ते एम ए पास हाँ। तेरिया डिग्रियां जमीन तो लैके आसमान तक भी टुर गई प्यो फिर भी प्यो ही। उची बोलो सुभान अल्लाह।
इस वास्ते जिंदगी विच अपने मां बाप की कदर कर। और होर सिंपल गल करा तो इंजे, जो तेरा रवैया अपने वालदैन नाल होवेगा, कल तेरे बच्चियां दा सेम हो ही तेरे नाल। अगर अज तेरे को अपने मां बाप ले टाइम नहीं इन्ना मसरूफ है, कल तेरे बच्चे भी टाइम नहीं दे पाएंगे, वो भी इन्ने मसरूफ हो जाए। नंबर चार, सुन्नी कायनात दी जिस नुकरे आबाद होवे, कौन उची बोलो, गज के बोलो, अल्लाह बोलो, कि शर्माण वाली गल उची बोलो, सुन्नी कायनात दी जिस नुकरे आबाद होवे, ओदे दिल च मदीने वाले दे अहले बैत भी सारे होंदे ने ते सहाबा भी सारे होंदे। जेड़ा जमाने ते साजिश करे झूठा ते मकारे दज्जाले कि सुन्नी फलानू नहीं मंदा, सुन्नी फलानू नहीं मंदा, सुन्नी फलां दा जिक्र नहीं करदा, याद रख सुन्नी मां दा जमया पुत्र मुहब्बत हले बैत तो खाली नहीं हो सकता। और साढ़े ते मुजद्दद पाक गज वज के फरमाया, मुहब्बत अमीर शर्ते तसन्नुन आमद, फरमाया जिन्ने मौला मुश्किल कुशा नाल प्यार कीता ओही ते सुन्नी है। वो कौन है, उची बोलो कौन है, जिन्हें माला मुश्किल कुशा नाल प्यार कीता ओही सुन्नी है। लेकिन अगली गल याद रखनी है, सुन्नी ब्रेकों फेल प्यार दा कायल नहीं, सुन्नी ब्रेकों फेल प्यार नहीं करदा, सुन्नी शरीयत तो निकल के प्यार नहीं करदा। होर गल आसान करके समझा दें, सुन्नी इंज दे प्यार दा कायल नहीं, अली अली होवे पर बुगदे सिद्दीकी अकबर होवे, अली अली होवे पर बुगदे उमरे फारूक होवे, अली अली होवे पर बुगदे उस्मान जन नुरैन होवे, अली अली होवे पर बुगदे सैयदना अमीरे मुआविया होवे। सुन्नी ना इंज दा प्यार कर सकदा है, ना सुन्नी दा प्यार इंज दा हुंदा है। बल्कि मुजद्दद पाक दा जुमला ही मैं पढ़ देना, आ फरमांदे ने मुहब्बत अहले बैत बाताज़ीमो तौकीरे जमीए असहाबे किराम शर्ते तसन्नो नस्त, फरमाया सुन्नी अपनी अपनी बावां चुक के बोल, सुन्नी ओए सुन्नी तेरा नसीब किड़ा लाए, तेरा कीदा किन्ना सुथरा तिया लाए। मुजद्दद पाक फरमांदे ने, सीने विच अहले बैत दी मुहब्बत भी होवे, सारे सहाबा नाल प्यार भी होवे, एहतराम भी होवे, फिर बंदा सुन्नी बनदा है। मुजद्दद पाक दे अल्फाज ना होण, जुमले ना होण, जो चोर दी सजा है मेरी सजा है, फरमाया दोवें गल्लां होण फिर सुन्नी बनेगा। सिर्फ मुहब्बत अहले बैत करन वाला भी सुन्नी नहीं, सिर्फ दिफाए सहाबा करन वाला भी सुन्नी नहीं, सुन्नी ओ होवेगा जेड़ा मजा लेके कह लवे पंज तन भी हमारे हैं, सब तन भी हमारे हैं, पंज तन भी हमारे हैं, सब तन भी हमारे हैं। ये तुसी भी बोल लो ते मजा आ जाए, पंज तन भी हमारे हैं, सब तन भी हमारे हैं, सब आल अस्हाब नबी अल्लाह को प्यारे।
इस वास्ते अपने ज़हन चो मुगालते कढ छोड़ो। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ते फरमांदे ने हां एक बात कहते हैं और ईमान लगती कहते हैं। आंदे एक गल आना ते ईमान समझ के आना की फरमाया हम तो अहले बैत के गुलामे खाना जाद है। फरमाया सानू सरकार दे अहले बैत नाल नस्लां तो प्यार नसीब है, मगर सर इन नाल ही फरमाया किसी सहाबी की अदना तो हीन जायज नहीं। और मैं मजा लैन वास्ते गल करन लगा, मुजद्दद पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी जगह फरमाया है, आपने फरमाया ना शाना सारियां अपनी जगह ने पर सहाबी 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 रदी अल्लाह तआला। और अज नवे नवे मुहक्किक पैदा हो गए ने, नवियां नवियां तहकीकां, यानी वो पंजाबी जाते ने ना पता नहीं की वेखना है दुनिया दे, नवे नवे तहकीकां इंज दे भी जम पे ने जिन्हां नूं सरकार दे सहाबा दे जनती होण दी माज़ अल्लाह शक है। कुछ पहला बदबख्त है ही सन, उन्हां दी किन्नू परवाह है, मगर लेबल सुनिया दा ला के अंदर तर्जमानी होना दी करन लगे। याद रखो सुबह कयामत तक धरती दा जर्रा जर्रा गवाह रहेगा मदीने वाले दा हर गुलाम से अभी शान ते मकाम ते मरतबे जन्नती। जन्नती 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 ईमान आला ना गल समेट दे जुमले आख लवा इंज दे मलंगा नू शेरे खुदा ने जिहड़े क्यामत नू जूत फेरने ने वह भी नजारा वेखण आला। जिहड़े आखदे ने असीं अली वाले हाँ, मैं क्या मौला अली नू ना सिर्फ मनो उन्हां दी भी मान लिया कर। वेखो ना जिन्हें हसीन चेहरे खलोते ने कारी दिल नवाज साहब तो बल्कि मैं गल कर लैना इस मसीती हजरत आप इमाम हो। कारी दिल नवाज साहब पिछे नमाज पढ़न वालिया नू पहला मुखातिब आ, कारी साहब पिछे नमाज पढ़ते हो इज्जत करते हो कि नहीं, उची तो बोलो। अच्छा कारी दिल नवाज साहब उस मुसले ते खलोंदे ने जिदा तल्लक उस मुसले नाल, उस अजीम मुसले नाल जिस मुसले ते सदियां पहला आमना दे लाल ने अपने यारे गार नू। अच्छा मैं सिर्फ गल ये करन लगा सा, कारी दिल नवाज साहब पिछे नमाज पढ़न वाले हो जे तुहाडे मेरे विच इन्नी कु गैरत है बा इमाम दा हया है ते शेरे खुदा बारे की ख्याल है। और अज किसे इमाम साहब नू खड़ा करन वाला कोई महल्ले दा मोतबर बंदा होवेगा इंतजामिया होवेगी वो इमाम केडी शान वाला है जिन्हू खड़ा भी सोना आप करे फिर चेक भी सोना आप करे। ते शेरे खुदा रदी अल्लाह तआला नो इंशाअल्लाह क्यामत दा दिन होवेगा ते नाले मुरम्मत करनगे ते नाल फरवाणगे बद नसीबो जे मेरे बनना साजे पहला सिद्दीक दे बनना सा, जे मेरे नाल प्यार करना साजे पहला उमरे फरूक दी जात नाल प्यार करना साजे। इस वास्ते सुनियो थोड़ा जिहा जाग के तुहानू एवें कोई लैणो लांदा लै जांदे हो नाल, साडे मौलवी जिक्र ही नहीं करदे, तुहाडे मौलवी करदे ने करदे कुरान सुन्नत दे विच रह के, उची बोलो। हुणे मैं तुहाडे सामने करन लगा कंदल उलमा दा नारा मार देना, कंदल उलमा बड़ी सोहणी गल करदे ने, आ फरमांदे ने अली का ना अली का नाम परचमे मुश्किल
ਸ਼ਾਈ ਹੈ ਅਲੀ ਕਾ ਨਾਮ ਪਰਚਮੇ ਮੁਸ਼ਕੇ ਕੁਸ਼ਾਈ ਹੈ ਵੋ ਮੰਬਾਏ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ वो मुंबई वो मुंबई विलायत है मुसल्लम की शाही है अगली गल मगर जो बुग्ज रखे हजरत सिद्दी के अकबर से अली का नाम मलाता वास्ते उसके तबाही मगर जो बुग्ज रखे हजरत सिद्दी के अकबर से अली का नाम लाता वास्ते उसके तबाही है और सुनियो तो आनु मुबारक होवे जिन्हां नूं असा मन्निया तवज्जो जिन्हां नूं असा मन्निया कोई एडे पाक साफ सुथरे ते गैरतमंद ने पलीत थावां ते कदी आए नहीं उची बोलो सुभान अल्लाह वाह यारे गार वाह मौला उमरे फरू वाह सोने उस्मान वाह सैयदना मीरे मुआविया रदी अल्लाह ताला नो एडे सोने हो सारे जद आए हो जिथे आए हो पाक जगह दे इस बात आखिरी गल मैं मुका दी थी बस आखिरी पॉइंट रह गया टाइम शायद उते चला गया सुनिया याद रखी मिलाद शरीफ दा मौसम मुक जाए ते किते इंज ना होवे कि तेरा चेहरा सरकार दी सुनन तो खाली रह गया मैं किसे ते तनकीद नहीं करदा किसे एक नूं मैं निशाना नहीं बनांदा तुहाडी मिन्नत करना तरला करना तुहाडा एवें किसे पिछे लग के अपने सवाब नूं जाया ना कर आना मेरे कजन ने नहीं रखी मेरे यार ने नहीं रखी सारियां गल्लां छड़ दे नबियां ते रसूलां दे इमाम ते ताजदार दे चेहरे ते सजिए इस वास्ते कोशिश करी मिलाद शरीफ दे मौसम दे लंघण तो पहलां पहलां अपने चेहरे ते सुन्नत आबाद करी अल्लाह से इन्हां भाइयां दे इंतजाम नूं मंजूर ओ मकबूल फरमाए व आखिर दावाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।